ये शायरी आपके लिए है। सियाने कहते हैं, एक मर्द की असल ताकत उसकी नेक बीवी होती है। किसी की खिदमत में पेश किए जाने वाले तोहफ़ों में सबसे बेहतरीन तोहफ़ा एहतराम होता है। मिले थे दोनों अजनबी बनकर, मगर आज मेरे दिल की ज़रूरत तो तुम। और तुम्हें पता है, खुश नसीब है वो जिनका कोई साथ मांगता है। मेरे वाला तो मुझसे पनाह मांगता है। और तुम्हें उदास होकर रहने की ज़रूरत नहीं, तुम मेरी होकर भी तो रह सकती हो।